हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी जिंजर टर्मरिक कैंडीज़ की रेसिपी। इन कैंडीज़ को बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप मेरे वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आप भी इजीली इन कैंडीज़ को घर पर बना सकोगे। ये स्टोरेबल कैंडीज़ होती है और जो भी इंग्रेडिएंट्स मैंने इन्हें बनाने के लिए यूज़ किए हैं वो बहुत ही हेल्दी होते हैं। ये कैंडीज़ सर्दी खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं। चलिए इन कैंडीज़ की रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। कैंडीज़ बनाने के लिए मैंने यूज़ किया है 200 ग्राम अदरक, जिसे मैंने छिलकर अच्छी तरह से धो लिया है। अब मैं इन्हें छोटे छोटे पीसेस में कट करूँगी। ध्यान रखें, जब इन्हें छोटे पीसेस में कट करें तो इससे पहले इसे अच्छी तरह से सुखा लें। अब इसमें मैं ऐड करूंगी 50 ग्राम के करीब कच्ची हल्दी का टुकड़ा। इसे मैंने छिलकर अच्छी तरह से धो लिया है और फिर सुखाने के बाद ही इसके पीसेस कट किए हैं। अब अदरक और कच्ची हल्दी के टुकड़ों को मैं एक ब्लेंडर में डाल लूँगी और इसकी एक फाइन पेस्ट तैयार करूँगी। ध्यान रखें, जब आप इसे पीसे तो पानी बिल्कुल भी यूज़ ना करें। कैंडी बनाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ 200 ग्राम गुड़ का। आप इसके बदले शक्कर भी यूज़ कर सकते हैं। अब गुड़ के इन बड़े टुकड़ों को मैं छोटे छोटे टुकड़ों में काट रही हूँ ताकि गर्म होने पर ये इजीली मेल्ट हो सके। अगर आपको कैंडीज़ ज़्यादा मीठी चाहिए तो आप गुड़ थोड़ा ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। अब मैंने एक पैन को गरम किया है और इसमें ऐड कर रही हूँ 1 टीस्पून के करीब देसी घी। जब घी अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे हमारी ब्लेंडेड अदरक और कच्ची हल्दी की पेस्ट। इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम में भूनेंगे। इसे लगभग 5 से 7 मिनट तक भूनें। जब इससे खुशबू आने लगे तो आप समझ जाएं कि अच्छी तरह से भुन चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे कटे हुए गुड़ के टुकड़े। अब हम फ्लेम को लो कर देंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। अब आप देख सकते हैं कि गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून के करीब काला नमक, आधा टीस्पून काली मिर्च। काली मिर्च सर्दी और खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। अब इन चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे लगातार हिलाते रहेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। कुछ देर बाद आप देखेंगे कि ये मिक्सचर थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। जब ये पैन के साइड्स को छोड़ने लगे तो ये बिल्कुल तैयार हो जाएगा और अब इस स्टेज पर हम गैस को बंद कर देंगे। मिक्सचर को पूरी तरह से ठंडा ना करें। जब ये मिक्सचर हल्का गर्म हो तभी इसके छोटे छोटे से बॉल्स बना लें। और इन्हें कोट करें पीसी हुई मिश्री से। आप इसके बदले पीसी हुई चीनी भी यूज कर सकते हैं। इसी तरह से आप सारे गोले बना लें और इन्हें कोट करके रखते जाएं।
आप देख सकते हैं कि सारे गोले बनकर बिल्कुल तैयार हैं। ये सर्दी खांसी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इन्हें हम काफ़ी महीनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। आप भी इस कैंडी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।